सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। आज हम देखने वाले SFX पीसी बिल्ड है। इसमें हमने यूज़ किया 1700X और इसके साथ में 3090। इसमें जो प्रोसेसर हमने यूज़ किया 7900X, इसका प्राइसिंग पड़ता है 41,500। जो मदरबोर्ड हमने यूज़ किया B650H वाईफाई ITX वाला, इसका प्राइसिंग पड़ता है 23,500। जो कूलर हमने यूज़ किया 240 mm का कूलर मास्टर की तरफ से, इसका प्राइसिंग पड़ता है 6,000। और जो रैम हमने यूज़ किया है किंगस्टन फ्यूरी की तरफ से 32 GB 5200 मेगाहर्ट्ज़, जिसका प्राइसिंग पड़ता है 9,000। और जो SSD हमने यूज़ किया है 1 TB का 2 यूज़ किया है Gen 4 किंगस्टन की तरफ से, इसका प्राइसिंग पड़ता है 4200 1 TB का। और जो पावर सप्लाई हमने यूज़ किया है कूलर मास्टर का 850 वाट SFX, इसका प्राइसिंग पड़ता है 12,500। और जो केस हमने यूज़ किया है कूलर मास्टर की तरफ से NR200P, इसका प्राइसिंग पड़ता है 7,000। और जो ग्राफिक कार्ड हमने यूज़ किया है Trinity OC 3090 जोटेक की तरफ से, इसका प्राइसिंग पड़ता है 90,000। टोटल पीसी बिल्ड हुआ 1,99,000।